पकाओ 4 चम्मच पकाओ। काट दो ना। जय जगन्नाथ। साहू पोल्ट्री के आपको स्वागत। बर्तमान आमर संध्या टाइम रे कोलेस्ट्रीन सी लगी इक्वली मेडिसिन टा लगी। पानी फाणी बर्तमान दिया सरीगला। लाइट गुड़ा भी आज टी हाइट कराई ऊपर कराई। पाल अवश्य पैक कराई। काली के मझी सेक्शन पालटा पूरा काढ़ीदे। ये ऊपर पाल गुड़ा टिके साइड पाल गुड़ा भी टिके तलू खसईदे काली। आज टिके ठंडा कम अच्छी से बाड़ गुड़ा पूरा चारिआडे बुलिकी खियापिया कर बर्तमान। जय जगन्नाथ।